गुड मॉर्निंग सर। सर एम मॉर्निंग। आई ऑडिबल टू यू? यस यस, आपका स्क्रीन नहीं दिख रहा है मैडम। जस्ट अ सेकेंड सर, नाउ ओके, इट इज विजिबल। यस यस, वेरी मच। हेलो सर, गुड मॉर्निंग। माय स्क्रीन इज विजिबल टू यू? यस मैम, विजिबल। गुड मॉर्निंग सर, माय डियर फ्रेंड्स, माय नेम इज महिमा दास। आई एम हियर टू प्रेजेंट माय प्रेजेंटेशन। माय प्रेजेंटेशन टॉपिक इज अबाउट ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट एंड इट्स मेथड। ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट कंटेंट मीनिंग इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, रोल ऑफ ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ ट्रेनिंग प्रोग्राम, मेथड्स ऑफ ट्रेनिंग एंड कंक्लूजन। इन दिस पर्टिकुलर सेगमेंट वी आर गोइंग टू सी अबाउट वॉट इज मीनिंग ऑफ ट्रेनिंग ऑन डेवलपमेंट एंड इट्स ट्रेनिंग प्रोग्राम्स, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। फर्स्ट, ट्रेनिंग। Training is the formal and systematic modification of behavior through learning, which occurs as a result of education, instruction, development and planned experience. In training we learn about different programs and about a particular job in which we get training from our seniors. Training is a short term process and it refers to instruction in technical and mechanical programs targeted in most cases for non managerial personnel, and training is related to specific job purpose. Development is any learning activity which is directed towards future needs rather than present needs, and which is concerned more with career growth than immediate performance. Development is a long-term educational process. It refers to philosophical and theoretical educational concepts and general knowledge purpose. Importance of training and development. In importance, we learn that in training and development we utilize optimum resources, and it helps us to develop our skill like time management, leadership and team management, and it helps us to increase our performance, productivity and motivation. It helps us to imbibe our team spirit with confidence and overlead to our team. For improvement of organizational, to improve quality, and it helps us to increase profitability and bottom line of our new skills. And it helps us to improve brand image by having well-trained employees. Role of training and development. Increase in efficiency, increase in morale of employees, better human relations, reduce supervision, increase organizational viability and flexibility. Implementation of training program. Deciding the location and organizing training and other facilities, it helps us to schedule the training programs and conduct different programs and to monitor and to progress our training. And training methods. There are 8 types of training method. First, on-the-job training. On-the-job training, it means to learn by doing itself. In this training, we get to learn about the method that we involve our specific tasks and get perfection, and on experience, job performance will be high and become more efficient. Second, demonstration. It describes and displays more effective mechanical operation combined with lectures and group discussion. Third, job instruction training. It provides job information, positioning the training, prior to work performance, and encourage to ask questions about our training and different programs. In this type of training, it is done by step and step, and there is a sequential arrangement of all steps, and it teaches about how we have to and when is to be done about different jobs. Vegetable training. Fourth,
It helps to learn and develop skills in a similar situation, and it can be done in two parts, that is lecture method and practical exercise. In this type of training, there are different types of workshop in which we learn about lecture and practical exercise, and there is more freedom or experimentation, and it is more flexible. Fifth, apprenticeship. This is one of the oldest and the most commonly used method. In this type of method, employees are paid, and it is more time is spent on productive jobs. Six, coaching and understudy. Coaching. Direct personal and instruction and guidance is given in coaching, and there is a continuous evaluation and correction. In coaching, quick feedback is given on a work. Understudy, it means to assist and it will be supervised, and to develop family members, sponsors, candidates. Seven, job rotation. It means to switch from one job to another. It focuses on broader view on a system frame of reference, cooperative approach to different functions, and it creates confusion. Job rotation creates a confusion which affects our performance. It creates confusion because to switch from one job, there are many jobs, and it is difficult to switch from one job to another. That's why it creates confusion. Eight, simulation training. Duplication of organizational situation in a learning environment, a single brief session. It helps to adapt to the situation or perception of various roles. Trainees' participation is full, and they will provide with feedbacks and self-evaluation by themselves. And last, in conclusion, training and development has a strategic positioning and directly contributes towards organizational business goals and objectives. Training and development helps the growth of a business. Training and development cannot be disconnected from business activity of organization. Training and development improves efficiency and productivity for employees and lead the organization towards success. Training and development helps us to grow and to continue flexibility of a company, and it helps us to move forward by being a good leader and good employee in a particular company. Thank you, sir. Thank you so much, madam. Presentation was very good. There are a few points to correct you. Number one, when we are presenting online and offline, the speed should be very normal and moderate. Like we are presenting someone or presenting some concept or presenting a product or presenting a services. अगर आपको किसी ने मोबाइल दिखाते टाइम बोला है कि इसमें 4 GB रैम है, ये है, वो है, आपको कुछ नहीं समझ में आएगा, राइट? सो बेटर व्हाइल प्रेजेंटिंग और रिप्रेजेंटिंग समथिंग, वी शुड बी काम, वी शुड बी वेरी फोकस्ड, एंड यू आर फोकस्ड, बट यू नो स्पीड जो है आपके कम्युनिकेशन का वो थोड़ा मॉडरेट रखिए, बहुत ज्यादा स्पीड हो रहा है, इससे क्या होता है कुछ कुछ चीजें स्किप हो जाती है. सेकेंड, जो भी पॉइंट्स है ना वो एक्सप्लेन कीजिए छोटे छोटे एग्जाम्पल्स के साथ. जैसे ऑन जॉब ट्रेनिंग है तो कुछ एक आधा एग्जाम्पल दीजिए. थर्ड, डू नॉट साउंड लाइक यू आर रीडिंग, राइट? आप अगर रीड भी कर रहे हो तो ऐसे समझना है, ऐसे पता करना है कि यार आई एम एक्सप्लेनिंग यू समथिंग, ठीक है? सो यू शुड साउंड लाइक यू आर एक्सप्लेनिंग, नॉट लाइक यू आर रीडिंग समथिंग. जो ऑलरेडी रिटन है वो आप रीड कर रहे हो, ऐसे हमको नहीं साउंड करना है, ठीक है? एंड जब स्लाइड्स में देखते हैं तो आपने 10 पॉइंट्स एक स्लाइड में लिख दिए थे, ऑन जॉब ट्रेनिंग, डेमोन्स्ट्रेशन, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा. तो वो एक स्लाइड में ऑन जॉब ट्रेनिंग प्लस उसका कुछ एग्जाम्पल और ग्राफिकल इमेजेस का इस्तेमाल करें, ठीक है? आजकल GIF जो है, मूविंग इमेजेस जो है, वो बहुत ईजिली अवेलेबल है, लेकिन उसका इस्तेमाल करते हुए हम लोग को वाटरमार्क इमेजेस जो है वो अवॉइड करना है. जैसे आपके एक स्लाइड में शटर स्टॉक का इमेज था, अगर ये समझो हम लोग कहीं ऑफिशियल जगह में प्रेजेंट कर रहे हैं, कहीं पे ऐसे जगह में जहाँ पे कॉपीराइट इश्यूज के चांसेस है, तो वो एक ऑब्जेक्शन आ जाता है हमारे लिए. सो ऐसे इमेजेस, सभी इमेजेस कॉपीराइट कंटेंट रहता है, बट कुछ जगहों में वो कॉपीराइट फ्री होता है. देर आर नंबर ऑफ वेबसाइट्स जहां आपको फ्री इमेजेस मिल जाते हैं, गूगल छोड़ के, तो वहां से आप वो इमेज उठाए और वो रखे, सूटेबल इमेजेस रखें.
रेस्ट एवरीथिंग इज गुड. फाइनली जब आपने कंक्लूजन के बारे में बात किया तो कंक्लूजन पूरा डिटो वर्ड टू वर्ड रीड हुआ. सो जस्ट अवॉइड ऑल दिस थिंग्स. ठीक है, ये आपकी खामियां नहीं है, ये आपकी गलतियां नहीं है. जस्ट टू मेक यू मोर अवेयर कि हाउ वी कैन गो अहेड विद इट एंड जस्ट टू ट्रेन यू कि ये सारी चीजें नहीं करेंगे तो हमको क्या फायदा मिलेगा. और आप बहुत ऐसे जगह में प्रेजेंट करोगे जहाँ पे आपको प्रमोशन मिल रहा है, आपका कुछ रिव्यू होने वाला है. जॉब पर्पस से हम लोग ये सब चीजें देख रहे हैं. ठीक है, इंटरनल्स एक्सटर्नल्स मार्क्स मिलते रहेंगे, लेकिन जब हम लोग कॉर्पोरेट में जाते हैं तब हमें ये देखना है कि हम लोग कैसे आगे बढ़े एंड हम लोग बाकियों से कैसे हटके रहे. सो नंबर ऑफ स्लाइड अगर 50 भी हो रहा है तो नॉट एन इश्यू. ठीक है, लेकिन वो स्लाइड्स को हम लोग कैसे डिवाइड करें. जैसे अभी 10 पॉइंट्स आपके थे, वो 10 स्लाइड में मैं दिखा सकता था, हर एक के लिए एक इमेज रखता था, सो दैट जो ऑडियंस है वो इमेज देख के कनेक्ट हो जाएगा. हाँ, ऑन जॉब ट्रेनिंग मतलब एक इंसान जो काम करते करते ट्रेनिंग ले रहा है, लाइक दैट. सो बी लिटिल बिट एक्सप्लोरेटिव, थोड़ा एडिशनल इंफॉर्मेशन थ्रू सम इमेजेस और वीडियोस. आपके पास कुछ एक्सप्लेन करने के लिए अगर नहीं है या फिर आपको लग रहा है कि ये मेरे से एक्सप्लेन नहीं हो पाएगा ठीक से, देर आर नंबर ऑफ वीडियोज ऑन नंबर ऑफ प्लेटफॉर्म्स. सबसे बेस्ट यूट्यूब है, यू कैन टेक दोज. लेकिन आप अगर कुछ प्लेटफॉर्म से कुछ कंटेंट ले रहे हो तो प्लीज उनको क्रेडिट देना मत भूलिएगा. जैसे आपने प्रेजेंटेशंस में यूट्यूब से कोई वीडियो लिया है, वो चैनल का नाम, वो रिसोर्स का नाम और कौन से प्लेटफॉर्म से हमने लिया है उनका नाम देना है. दिस इज नथिंग बट अ प्रोफेशनल वे ऑफ प्रेजेंटिंग समवन्स कंटेंट. हम किसी और के कंटेंट को जब प्रेजेंट करते हैं तो उनको क्रेडिट देना बहुत इम्पॉर्टेंट है, राइट. सो मेक श्योर कि नेक्स्ट टाइम जब हम लोग प्रेजेंट करेंगे तो ये सारे जो पॉइंट्स है, सिर्फ ये एक ही के लिए नहीं है, सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो भी अभी प्रेजेंट है उनके लिए. ठीक है, सो रेस्ट एवरीथिंग इज गुड. थैंक यू सो मच फॉर प्रेजेंटेशन. आपको कुछ पूछना है सर, ये मेरे हिसाब से तो ये सही था, तो हाउ कम आई एम रॉन्ग, या फिर एनीथिंग एल्स वुड यू लाइक टू आस्क? ओके फाइन. वेल एवरीथिंग इज गुड. बाकी फिर से किसी को प्रेजेंटेशन देना है, आप दोनों में से आर यू थिंकिंग ऑफ प्रेजेंटिंग इन द नेक्स्ट वीक और समवेयर? Yes, yes, you can definitely take part of YouTube sources. You can take any resources, any references, but ज़्यादा resources मत लीजिए. Otherwise कैसे होगा ना कि वो सचिन तेंदुलकर के जो बायोपिक है ना, वहाँ पे जो हर videos दिखा रहे हैं, वो सिर्फ बैठ के बात कर रहे हैं कि मेरा ये moment पे ऐसा ऐसा हुआ था and then फिर उनके बाद वो video चलता है. So it should not look like someone else's work. References, resources, दिखाना है, बट कई जगह पे दिखाना है जहाँ पे आपको पॉसिबल नहीं हो रहा एक्सप्लेन करने के लिए, बट ऐसे जगह में जहाँ पे यू कैन एक्सप्लेन इट, तो आपको अपनी कैपेसिटी, आपका हुनर दिखाना है. एंड इट इज नॉट कंपल्सरी टू बी इन इंग्लिश और टू प्रेजेंट इन ओनली इंग्लिश लैंग्वेज. यू कैन यूज मल्टीपल लैंग्वेजेस. जैसे अभी हम लोग को कंपल्सरी है कि आपको समझना चाहिए, इसलिए इंग्लिश, हिंदी या फिर कोई रीजनल लैंग्वेज का इस्तेमाल करें. कॉर्पोरेट्स में जब हम लोग जाते हैं, शुरुआत हमें अच्छे इंग्लिश से, एकदम कमांडेबल इंग्लिश से करना है. शुरुआत के 5-10 मिनट जब तक हम लोग कंफर्टेबल हो जाते हैं, जब तक ऑडियंस कंफर्टेबल हो जाते हैं तब तक, एंड पॉसिबली हो सके अपने भी प्रेजेंटेशन में या फिर आने वाले फ्यूचर प्रेजेंटेशन में जो आप कॉर्पोरेट में देना चाहोगे एज एन एचआर या एज एन ट्रेनर, थोड़े बहुत जोक्स वगैरह आप प्रिपेयर कीजिए आपकी तरफ से. लेम जोक्स होंगे तो एक्सेप्ट कीजिए, दिस वॉज अ लेम जोक, राइट. सो थोड़ा ह्यूमरस प्रेजेंटेशन करने की कोशिश कीजिए एंड ट्राई टू प्रिपेयर योर ओन प्रेजेंटेशंस. आई नो आप लोगों ने अपने खुद के प्रेजेंटेशंस बनाए, मेहनत किए, थोड़ा ज्यादा और टाइम लेके थोड़ा और फर्निश करें. ठीक है, अब शायद हम लोग ऑफलाइन भी जाने वाले हैं, तो जब आप ऑफलाइन आएंगे एंड उस दिन हम लोग को टाइम मिलेगा, सो वी कैन सिट एंड वी कैन करेक्ट योर पीपीटीज ऑल्सो, राइट, इफ यू आर रेडी फॉर दैट ऑल्सो. सो बेसिकली एवरीथिंग वॉज गुड, बट छोटे से ये माइनर चीज जो है वो आपको करेक्ट करना है एंड देन वी आर रेडी टू बूस्ट. बट
हमें सीखते रहना है. यस, वेरी गुड. यू कैन प्रेजेंट दी पीपीटी अगेन इन नेक्स्ट वीक. एंड ऐसा जरूरी नहीं है कि हम लोग भी बहुत प्रोफेशनल या प्रो है, हमारी भी प्रेजेंटेशन इतने धमाकेदार होते हैं. वी ऑल्सो लर्न, हमारे भी सीनियर्स हमको आज भी बोलते हैं जहाँ कहीं भी हम लोग प्रेजेंटेशन देते हैं. ठीक है, सो वी आर ऑल्सो लर्निंग एंड हम लोग चाहते हैं कि हमारे जो लर्निंग्स है वो आप में बहुत यंग एज में आए, सो दैट हमारे एज में जब हम लोग 28-29 क्रॉस करके जाते हैं, वो एज में हम लोग जब एक्सप्लोर करते हैं, वो एक्सप्लोरेशन, वो नॉलेज आपको अभी आपके 18s, 19s या अंडर ग्रेजुएशन के एज में आए. ठीक है, एवरीथिंग साउंड्स गुड, वी आर ओके विद इट. सो नेक्स्ट वीक वी विल ट्राई, ऑफलाइन रहेगा तो भी हम लोग एक ऑनलाइन सेशन रखेंगे, सो दैट वी विल अंडरस्टैंड कि वेयर वी आर गोइंग रॉन्ग. एंड वही प्रेजेंटेशन जो ऑनलाइन होगा हम लोग ऑफलाइन प्रेजेंट करेंगे, सो वी विल अंडरस्टैंड द डिफरेंस कि ऑनलाइन में क्या प्रेजेंट कर रहे हैं हम लोग, कैसे प्रेजेंट कर रहे हैं, एंड ऑफलाइन में हम लोग कैसे प्रेजेंट कर रहे हैं. आर यू ओके विद इट? ओके गाइज, फैंटास्टिक. सो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग द सेशन. नेक्स्ट वीक का शेड्यूल हम लोग बाद में व्हाट्सएप में डिस्कस कर लेंगे. ठीक है, सो थैंक यू गाइज, हैव अ वेरी नाइस वीकेंड. सैटरडे संडे एंजॉय करो, बट थोड़ा सोशल डिस्टेंसिंग एंड मार्केट से दूर रहकर. हैव अ ग्रेट डे, बाय बाय, टेक केयर.